हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं नीतीश कुमार स्वागत करता हूं फिर से अपने इस चैनल मैथमेटिक हिंदी में। आज मैं फिर से लेकर आया गया आपके लिए अनबॉक्सिंग। इस बार जो अनबॉक्सिंग है ये आपको एक स्पेशल डाटा केबल की मिलने वाली है। ये डाटा केबल आपको V8 टाइप सी और आईफोन तीनों जैक में मिल जाते हैं। ये जो कंपनी होने वाली है एडीनेट की होने वाली है। देख सकते हैं जैसे ऊपर इसके डिज़ाइन वगैरह मेंशन है, यहाँ पे लिखा हुआ है एडीनेट सुपर पावर ऑफ स्पीड। यहाँ पे देख सकते हैं सिमुलेटेड चार्ज एंड सिंक्रोनाइज है, डाटा ट्रांसफ़र भी है। इंटरफेस USB 2.0 है, 1.2 मीटर की केबल लेंथ है, हाई स्पीड USB डाटा केबल है। पीछे भी इसकी चीज़ें मेंशन है, जैसे कि आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। जो इनके कंपनी के डिटेल वगैरह वो सब कुछ इस पर मेंशन है। यहाँ पे प्राइस भी दे रखी है, ये 125 की इंक्लूसिव और ऑल टैक्सेस मिल जाएगा। पैकिंग वगैरह A to Z चीज़ें यहाँ पे मेंशन है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये इस टाइप से होने वाली है। जल्दी से इसे ओपन करते हैं। यहाँ से ओपन करेंगे तो ये आराम से ये निकल जाएगी। कुछ इस टाइप से डाटा केबल होने वाली है, दोनों में ही डाटा केबल है। मैं दिखा देता हूँ। इसमें आईफोन टाइप सी और V8 तीनों मिलती है। ये जो है ये V8 है, इसमें आपको तीनों मिल जाएगी। ये अराउंड 70-80 रुपये तक मिल जाती है। अगर इसकी क्वालिटी की बात की जाए तो देख सकते हैं इसमें इस टाइप से ये अपना USB है। यहाँ पे ब्रांडिंग हुई पड़ी है एडीनेट की, और वायरिंग 1.2 मीटर है, तो लेंथ के लिए आपको कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो इसकी क्वालिटी है, बिल्ड क्वालिटी है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। देख सकते हैं माइक्रो USB है, यहाँ पे फ़ोटो दे रखा है सिंक्रोनाइज का, और इस टाइप से जैक मिलता है। जैक काफ़ी ज़्यादा हार्ड है और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। क्वालिटी वाइज बहुत ही ज़बरदस्त ये वाली डाटा केबल होने वाली है। चार्जिंग फास्ट है और डाटा ट्रांसफ़र भी फास्ट है, और काफ़ी ज़्यादा मजबूत होने वाली है। सिंथेटिक केबल ये होने वाली है आपकी, पॉलीमर प्लास्टिक यूज की गई है। पकड़ने में भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है और मजबूत भी है और ड्यूरेबल है। खासकर अगर आप इसे लेते हैं तो आप ये समझ लीजिए 5 से 6 महीने की आपकी डाटा केबल की छुट्टी, अगर आपके पास डाटा केबल नहीं है तो ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट कर दीजिएगा। इस वीडियो पे फर्स्ट टाइम इस चैनल को देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों, बाय।